वेलकम बैक। अब हम डी लैच को इम्प्लीमेंट करते हैं। ठीक है, उसका लॉजिक डायग्राम ये है। तो अगेन वी कैन रीयूज दिस implementation. So let me add a new circuit. This is D-Latch. ठीक है, D-Latch, तो मैं इसको D-Latch का नाम दे देता हूँ। और अगेन I can reuse this. तो let me Control A and Control C, मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे मैंने उसको Control V पेस्ट किया। ठीक है, इट्स वेरी सिंपल टू कन्वर्ट दिस टू द D-Latch. मुझे ये जो क्या कहते हैं इनपुट है, इसकी ज़रूरत नहीं है। एक ही इनपुट हमें चाहिए। इसको मैंने डिलीट किया। इसको मैं नाम देता हूँ D का। ठीक है, अब ये D है, तो rather than S, now this is the D input. ठीक है, बाकी इट्स एग्जैक्टली द सेम थिंग। अब इसको इन्वर्ट करके ना, इस D इनपुट को इन्वर्ट करके मैंने इधर देना है। ठीक है, तो आई नीड एन इन्वर्टर, तो मैं गेट्स में से इन्वर्टर उठा के just put it here. ठीक है, I can connect it here. थोड़ा सा अगर मैं ये इनको मूव करूं ताकि सर्किट क्लीन लगे, ये मैंने थोड़ा सा मूव किया। अभी इन्वर्टर जो है ना, इसमें कनेक्ट होना है डी इनपुट के साथ। एंड देयर आई हैव इट। ठीक है, ये हमारा डी लैच जो है वो बन गया बहुत आसानी के साथ। मैंने जो SR लैच विद कंट्रोल है उसको मॉडिफाई करके मैंने उसको डी लैच बना दिया। ठीक है, अब इसमें वो पॉसिबिलिटी जो अनडिफाइंड वाली है वो नहीं है। अगेन अगर आप देख लेना इस फंक्शन टेबल को कि अगर कंट्रोल इनपुट 0 है तो फिर डी इनपुट दैट इज डोंट केयर, यानी डी को आप बेशक चेंज करते हैं। अभी फिलहाल सेट स्टेट में है ना, अब डी को बेशक चेंज करते हैं ना, वो उसी तरह सेट है। इट इज नॉट अफेक्टिंग द आउटपुट, इट इज नॉट अफेक्टिंग द स्टेट। इसी को कहते हैं डोंट केयर। ठीक है, क्योंकि अब इसकी वैल्यू चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता जब तक ये कंट्रोल इनपुट 0 है। ठीक है, अगर मैं अब इसको 1 करूँ ना, तो अब क्या होगा, अब क्यू पे 0 आएगा क्योंकि डी 0 है। ठीक है, आप देख लेना क्यू पे 0 आ गया और क्यू बार पे 1 आ गया। ठीक है, यानी अब ये रिसेट स्टेट में चला गया। अगर कंट्रोल इनपुट 1 हो और डी इनपुट 0 हो तो क्यू में भी 0 आएगा। यानी मैंने पहले भी आपको कहा था कि क्यू में डी फ्लिप फ्लॉप में अगर ये कंट्रोल इनपुट 1 है तो अगर फिर डी में जो भी आप डालते हैं ना वो क्यू में आएगा। ये डी फ्लिप फ्लॉप में भी है, डी लैच में भी है। फिलहाल तो ये डी लैच है, तो डी में अगर मैं 0 देता हूँ तो क्यू में 0 आएगा, और डी में अगर मैं 1 देता हूँ तो क्यू में 1 आएगा। तो इट्स द डायरेक्ट स्टोरेज। ठीक है, तो ये है डी फ्लिप फ्लॉप, और इसमें वो अनडिफाइंड वाला मसला इट कैन नॉट हैपन। ठीक है, वो अनडिफाइंड वाला मसला इसमें आएगा ही नहीं। तो दिस इज द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द डी फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, तो जितने भी मैंने सॉरी डी फ्लिप फ्लॉप तो नहीं, इसको हम डी लैच कहते हैं। ठीक है, तो जितने भी लैचेस हमने अभी इम्प्लीमेंट किए, ये आपने भी इम्प्लीमेंट करने हैं, ये आपने वेरीफाई करने हैं, और यू हैव टू शो इट टू मी। ठीक है, इट्स सिंपल बट आई वांट यू टू स्पेंड टाइम ऑन दिस। इसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। सीक्वेंशियल सर्किट के लिए इट्स अ वेरी बेसिक थिंग एंड यू मस्ट अंडरस्टैंड हाउ लैचेस वर्क। ठीक है, सो सी यू इन द लैब इंशाल्लाह।